Bande Guru Pada Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhu Bande Nitya Ananda Sahoditam Sri Nanda Nandanang Bande Radhika Charano Dayam Gopijano Samayuktam Binda Vanam Manohar Vāñcha-kalpa-daru-vaśya-kipā-sindhu-vevacha Patitānaṁ pāvune-bha-vaiṣṇa-vibhyo namo-namah Mūkaṁ karoti-vācālaṁ pangunglaṁ ghaitikirim Yat-kipātamahaṁ bandhi-paramānanda-mādhavam Bindhāvai-tulsi-dekvai-piyāvai-kesavasya-cha Śrīna-bhakti-pade-devī-sattva-vattvai-namo Narayana Namaskritta Naran Jaiva Narottamam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayo Mudire Sankirtane Krishna Kathopadesha Gauriya Patrasya Prakasanecha Sadhanurakta Guru Bhakti Yukta Bhakti Pramodaksha Jagod Varuna Deyam sada paribhavagnam avishchaduham Tethas padam siva virenchanutam saranyam Bhita tiham ponotopal bhavad diputam Bande mahapurusote charunar vindam Yat pad pallavanaka chandamani chataya Bispurujitakimapigapavadushvadarshi Purna Nuragara Sasagara Saramurti Saradhikamai Kadakam Karoshi Sri Krishna Chaitanya Prabhunitananda Siyadvaita Gadadhar Sivasadi Gaura Bhaktavinda Sri Krishna Chaitanya Prabhunitananda Siyadvaita Gadadhar Sivasadi Gaura Bhaktavinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Ajanulambita bhujau kanaka vadatu Sankirtanai kapitaro kamala yutaksha Vishambaru dijavaru yugadharma palo Bande jagat priyakaru karuna bhataru Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram Ram Hare Hare Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura Surair Bandito Dibbarupam Bhuktin Chamuktin Chadada Sinitam Bhavanurupen Sada Naranam Ganga taranga ramaniya jata kalavam Gauri nirantara vibhushi tobam bhagam Narayano priyamananga madapaharam Varanu sipurapati bhajavi shanatham Vagi sajusho badane Lakshmi rijasacha bhakshashi Jasyasthi hide sambhi Tvam nishingam aham bhaji Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Dhano jivano jovano rajya sukham Nahini tvamanukshano nasuparam
Tejo gramma kathasa kalam bipalam Bhajo godrumo kanono kunyavidum Bhajo godrumo kanono randividum Bhajo godrumo kanono randividum Gauriya Goshtipati, Srisila Bhakti Siddhanta, Saraswati Goswami Thakur, Prabhupada Jagat Guruji ne bataye Krishna humko जरूर हर हालत में रक्षा करेंगे। कौन कृष्णों को प्राप्ति कर सकता है, कौन कृष्णों को प्राप्ति कर सकता है, किसी ने प्रश्न किया। गौड़ीय गोष्ठी पोती श्री शिल भक्ति सिद्धांत तो सरस्वती गोस्वामी ठाकुर गोपाल जगत गुरु जी ने बताएं कृष्ण निश्चित रूप में हर हालत में मेरे को रक्षा करेंगे। ऐसा जिसका दृढ़ विश्वास 100% विश्वास जिसका अंदर में है, इसका जरूर भजन सिद्धि होगा, वो कृष्ण को प्राप्ति करेंगे। इसका लिए कोई शक जिसका अंदर में विश्वास है 100% हर हालत में कृष्ण मेरे को रक्षा करेंगे, एरू ऐसा मापिक जो विश्वास दृढ़ विश्वास जिसका अंदर में है, हर हालत में इसका भजन सिद्धि होगा ही होगा। क्योंकि 26 गुणों में वैष्णव का जो कृष्ण भक्ति कृष्ण गुण सकली संचारी, कृष्ण भक्तों का अंदर कृष्णों का सावांग तमाम गुणावली आ पहुंचता, इसका लिए कोई शक नहीं। लेकिन जो 26 मेन गुण हैं, ये 26 गुणों में कृष्णों का शरण ये प्रिवोटेड लक्षण है, सेंट्रल पॉइंट। जितना 26 गुणों का अंदर ये सेंटर पॉइंट है, ये अगर नहीं है, ये गुणावली अगर नहीं है, ये गुण अर्थात कृष्ण ही का शरण, ये क्वालिटी ये गुण अपराकृत गुणावली नहीं है, तो बाकी तमाम 25 गुणावली जो है होते हुए भी बेकार है। कृष्ण ही का शरण गुणावली अगर भक्त के अंदर में नहीं है तो भक्त ही नहीं है। बाकी 25 क्वालिटी अगर भक्तों का अंदर है तो भी कोई होते हुए भी कोई काम नहीं है, कोई काम नहीं। भगवान का ऊपर हर हालत में निर्भर करना, डिपेंड करना, भगवत कथा कीर्तन में हर वक्त लगे रहना, भगवत पाद पद्म में शरण लेके रहना, जिंदगी गुजारना, हर हालत में यही चाहिए। अनन्य भक्ति योग शुरू होने जा रहा है। अनन्य भक्ति योग के बारे में 9वां स्कंद में भगवान बताएं, लेकिन बोलना बहुत आसान है। अनन्य भक्ति बोलना बहुत आसान है, लेकिन पूरा दुनिया में छानबीन करो तो मिलना बहुत मुश्किल है। अनन्य भक्ति योग किसका है किसका नहीं है, अनन्यश्चिन्तयन्तो ये यना मांग परजुपासते तेषां नित्याभियुक्तानां योगक्षेम वहाम्यहम्। ये श्लोक आएगा बाद में, बड़ा भारी इंपॉर्टेंट श्लोक है, बड़ा गंभीर श्लोक है ये अनन्यश्चिन्तयन्तो। लेकिन तमाम ये जड़ संसार का जितना सारे आदमी हैं, लोगों का भावना कैसा है, जो श्लोक देके शुरू किया है वो तो हमारा भक्तिविनोद ठाकुर लिखा हुआ है, और जो मैं बताने जा रहा हूँ वो भी भक्तिविनोद ठाकुर। जीवनो समाप्त काले करीब भजन एवे करी गृह सुख, एक कथा नहीं बोले विज्ञ जन ए देहो पतन उन्मुख। बांग्ला में बताया, जीवनो समाप्ति काले करीब भजन एवे करी गृह सुख, जब जिंदगी खत्म होने जा रहा है तब हम भजन कर लेंगे, कोई बात नहीं, अभी घर का सुख ले ले, मजा ले ले। ऐसा मापिक बातें कभी विज्ञ व्यक्ति ज्ञानी व्यक्ति वाइज व्यक्ति कभी नहीं करते, क्योंकि शरीर कब चला जाए कोई ठिकाना है नहीं। ए देहो पतन उन्मुख, भक्तिविनोद ठाकुर ने जो गाया है कीर्तन में, जीवनो समाप्ति काले
করিবো ভজন এবে করি গৃহ সুখ। এবে আবি ঘর কা সুখ লে লে মজা লে লে, এসা বিজ্ঞ ব্যক্তি কভি নহি বোলতে। এসা অনন্য ভক্তি করনা বহুত মুশকিল হ্যায়, লেকিন জো নওবা অধ্যায় শুরু হোনে যা রা হ্যায় ইসমে রাজগুহ যোগ মতলব এক গুপ্ত গুপ্তাতি গুপ্ত বহুত সিক্রেট ইসকা বারে মে বতানে যা রা হ্যায়। বহুত সারি চিজ চর্চা করনে কা থা, লেকিন হোনহার কা খেল হ্যায়, ভগবান কা ক্যা হ্যায়, দেখো কিতনা সময় খারাপ হো গিয়া। এসা হ্যায় যে জড় সংসার কা জড়বদ্ধ আদমি কা জো এক মন হ্যায়, এই মন হাজারো ডিভিজন হোকে অলগ অলগ বস্তু মে বট গিয়া। আই বা সময় মে এক মন তো এক হ্যায়, এক এক জো মন হ্যায় ও হাজারো চিজো মে বট গিয়া, ডিভাইড হো গিয়া। মন মন কা হামারা মন কা এক হিসা চলা গিয়া হামারা গার্লফ্রেন্ড কা উদর, দূসরা মন কা হিসা চলা গিয়া মেরা কোই রিশতেদার কা উদর, মন কা এক হিসা চলা গিয়া পিতা, এক হিসা চলা গিয়া মাতা বহিন, এসা করকে রুপিয়া পয়সা মে তমাম চিজো মে বন্টন হো গিয়া, বট গিয়া। এ মন কো একঠা করকে ভগবান মে লগানা এ কই মামুলি বাত নেই, এ বোলনা আসান হ্যায়, বোলনা আসান হ্যায়, লেকিন এ কই মামুলি বাত নেই। অনন্যস চিন্তয়ন্ত যেই অনামাং পর্যুবাসতে তেসাম নিত্যাভিযুক্তানাম যোগক্ষেম বাম্যাম, উসকা যোগ আখে যো অনন্যস চিন্তা করকে মেরা সাথ যোগযুক্ত রহতা হয় হর বকত, হর বকত উসকা দিল মে মেরা ছবি নিরালা ছবি এক বেঠে রহতা হয় মেরা চরণ কমল কা, ঠাকুরজি কে রে অনন্য চিন্তন তো যে জনা মাং পরজুপাসতে পরি উপাসতে, পরি উপাসতে শব্দ কা মানে হ্যায় পরি সর্বপরি, চারো ওর জিতনা সারে জীব মানব যো কুছ ভি দিখাই পড়তা হ্যায় সারে ভগবান কা রিলেশন মে কনেক্ট করকে যোগযুক্ত করকে সংস্কৃত মে এক বাদ হ্যায় পরিত, পরিত মানে চারো ওর জিতনা সারে বস্তু দিখাই পড়তা হ্যায় দিখাই নেই পড়, সব কুছ হ্যায় তমাম চিজো কা সাথ ভগবান কা এক সম্বন্ধ লিঙ্ক জোড়কে সেবা কা লিঙ্ক জোড়কে যো ভজন করতা হে পর্যুপাসতে, উপাসতে উপাসতে উপাসনা করনা উপ আসনা ভগবান কা সামনে নজদিক পৌঁছনা ভগবান কা সেবা করনা, আর পর্যুপাসতে কা এ অর্থ হুয়া অর্থ লগায়া। তেসাম এসাম আপি কোই সন্ত মহাত্মা আগর হ্যায়, তেসাম এসাম আপি সন্ত মহাত্মাও কা যোগ এবার খেম, যোগ মতলব যোগ অর্থাৎ যোগ আর খেম যো রক্ষা করনা যোগ প্রাপ্তি করা, যোগ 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 জরুরি হ্যায় প্রাপ্তি করা দেনা আর যোগ খেম রক্ষা করনা তমাম মেরা ফর্জ হ্যায়। ভগবান নে বতায়া তেসাম নিত্যাভিযুক্তানাম যোগক্ষেম বহাম্যহম বহামি অহম, ডাইরেক্টলি বতা দিয়া হ্যাঁ বহামি অহম, হম বহন করেঙ্গে অসত উসকা পুরা রেসপন্সিবিলিটি মেরা উপর লে লেঙ্গে, এসা বিচার করকে বতায়া। এসা হ্যায় নবম অধ্যায় কো রাজগুহ বিদ্যা ভি বোলা যেতা হ্যায়, ইসকা নাম হ্যায় ভগবান উয়াচ নবম অধ্যায় কা ভগবান কে রে হ্যায় কি অর্জুন কো, ইদম তু তে গুহ্যতমম প্রবক্ষ্যামি প্রবক্ষ্যামি অনসূয়মে, এ যো অহম গুপ্তাত গুহ্য ইদম তু তে গুহ্যতমম, পজিটিভ কম্পারেটিভ সুপারলেটিভ, গুহ্য গুহ্যতর গুহ্যতমম পজিটিভ কম্পারেটিভ সুপারলেটিভ, সবসে গহরা গম্ভীর গুপ্তাত গুপ্ত যো চিজ হ্যায় ইদম, এ সব জ্ঞান যো হ্যায় ইদম তু তে গুহ্যতমম
प्रवक्ष्यामि अनसूयभे, क्योंकि तुम अशुआ प्रकाश नहीं करते हो, मेरा साथ जेलासी नहीं है। गुरु वैष्णव भगवान धाम किसी का साथ जेलासी नहीं करना चाहिए हैं। अनसूय अशुआ गुरु तत्व में बहुत सारे बार ये सब चर्चा हो गया है। गुरु को गुरु का कोई दोष नहीं दर्शन करना, गुरु का अशुवा प्रकाश नहीं करना, सर्वदेव मयो गुरु। और यह बताया इदम तू ते गृहतमम प्रवक्ष्यामि, प्रकृष्ट रूप में हम बताएंगे। बक्ष्यामि मतलब बोलना, प्रवक्ष्यामि मतलब प्रकृष्ट रूप में, मना मना अंतर से, मेरा अंतर से ये ज्ञान तुमको देने के लिए तरसते रहता हूं मैं, देने के लिए इच्छा है। इसलिए प्रवक्ष्यामि अनसूयभे, क्योंकि तुम्हारा अंदर में अशुआ नहीं है। अशुआ मतलब इसका इनर मीनिंग है, बलदेव विद्याभूषण जी और टीकाकारों ने वैसे विश्वास बोले ये बात कहां से पैदा हुआ। भगवान के साथ कोई अशुआ करेगा नहीं करेगा, जरूर कर सकता। यहां टीकाकारों ने बताया, भगवान अगले अगले श्लोक में बताया, हमारा पास आओ, हमारा जजन करो, मद जाजी मंग नमस्कुरु, मैं ही सब कुछ हूं, मेरा ऊपर कुछ नहीं है। ऐसा जो बताते रहे, किसी ने अगर ईर्ष्या करके बताया अरे धंधाबाज है, अपना बारे में बता रहे हैं कि ऐसा असुआ प्रकाश ना करे, मैं अपना महिमा का बारे में बताने में मजबूर हूं, क्योंकि कौन बताएगा, भक्तों तो बताएगा। अब मैं गीता का प्रवचन कर रहा हूं अर्जुन का सामने, और अर्जुन भी अच्छा पात्र है, पात्र मतलब जो कैच करने वाला शिष्य है, वो तो है ही है। पहले तो फटकार दिया था ठाकुर जी, उसको भी धीरे धीरे अर्जुन को सिखाया धीरे धीरे। और ये कहने का मतलब है अनसूय, कहने का मतलब है जे लोगों का मेरा ऊपर विश्वास नहीं है, मेरा ऊपर भरोसा नहीं रखते, अशुआ हिंसा करते, अरे अपना बारे में सब कोई ऐसा बताता है, मैं अपना बारे में बताने में मजबूर हूँ, बोल रहा हूँ, और कोई अगर हिंसा करके बोले ऐसा अपना, फिर भी अगर उसका अंदर में मैं बता रहा हूँ, फिर भी उसका अंदर में कोई संदेह नहीं है, शक नहीं है कि मैं धंधाबाज हूँ, ऐसा नहीं है। ऐसा व्यक्ति को अनसूय भे, तुम्हारा मापिक अशुआ शून्य जो पात्र है, कैंडिडेट है, उसको ज्ञानम विज्ञान सहितम जद ज्ञात्या मक्षस्य अशुभात। तो पहले बताया इदम तू ते गुह्य तमम प्रवक्ष्यामि अनसूय भे। यह प्रश्न आता है, ज्ञान ज्ञान तो कई प्रकार का हो सकता है, आध्यात्मिक ज्ञान, जड़ जगत का मेटेरियल ज्ञान, बहुत सारे ज्ञान का बारे में चर्चा हो सकता है। लेकिन इधर जो ज्ञान का बारे में बताया, विद्या शब्दों का दो अर्थ है, इदम तू ते गुह्यतमम प्रवक्ष्यामि अनसूयभे ज्ञानम विज्ञान सहितम जज ज्ञाता मोक्षस्य अशुभात। जो जानने का बाद तुम्हारा अमंगल बोल के कोई चीज शेष नहीं रहेगा, मोक्ष से परिपूर्ण रूप से तुम अमंगल का हाथ से रेहा हो जाओगे, मोक्ष से अशुभात। अशुभ क्या है, यह प्रश्न आता है, अशुभ क्या है। अशुभ है अपना काम भोग चरितार्थ करने का जो मेंटेलिटी है, इसको ही अशुभ बोला जाता है, कंटामिनेशन। अपना जो कामना वासना है, अपना जो कामना वासना है, जो अनंत काल का जन्म मरण का चक्कर में फेंकने वाला है, यही अशुभ। इसको ही अभी हमारा अंदर में अगर ठाकुर जी का चरण कमल, गुरु वैष्णव का चरण कमल हर वक्त विराजमान है, इसमें अशुद्धि का कोई प्रश्न ही आया था। अशुद्धि जो है दो किस्म का है, एक है बाहरी अशुद्धि। बाहरी अशुद्धि का मतलब है
बाहरी दुनिया में कंटामिनेशन, किसी ने मशान से आया है, किसी मुर्दा को जला के उसको स्पर्श कर दिया, कोई रजस्थला नारी को स्पर्श कर दिया, देख लिया, ऐसा तो कंटामिनेशन हो सकता है। हर हालत में एक भांगी रास्ता झाड़ू दे रहा है, टट्टी पेशाब उसको स्पर्श हो गया, तो उसको तो घृणा नहीं करना, भांगी को या किसी को घृणा करने का बात नहीं है। उसका अंदर में परमात्मा दर्शन करो, भगवान है, लेकिन बाहरी शौचाचार भी संरक्षण करना जरूरी है, क्योंकि भगवान का मंदिर में प्रवेश करोगे, क्या ऐसा हालत से प्रवेश कर जाओगे? उसका लिए प्यूरिटी मेंटेन नहीं करोगे? तो ये घृणा का बात नहीं है, ये बात है अनुभव का बात। ऐसा है कि बिना शुद्धि भगवान का मंदिर में प्रवेश निषेध है, भगवान का, भक्तों का मंदिर में। तो इसीलिए शौचाचार जरूरी है। शौचाचार का मतलब ये नहीं है जिसका साथ मेरा स्पर्श हो गया भांगी उसको घिना करो, ये नहीं है। ऐसा है वो इसी काम में लगा हुआ है, उसका अंदर में भगवान है, वो भी भगवान। तो तमाम चीजों को भगवान का साथ संबंध जोड़ना, ये सबसे बड़ा बात है। तमाम चीजों को भगवान का साथ संबंध जोड़ना, किसी का पति असुआ, हिंसा, विद्वेष, घृणा नहीं करना, तमाम वस्तु और व्यक्ति भगवान का सेवा का आइटम है, वस्तु है, मैं कैसे घृणा करूं, ये जरूरी है। और सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट गुरु जी कहते थे, पोपा जी भी कहते हैं, अंतर शुद्धि। अंतर शुद्धि में हर वक्त भगवान का चिंतन बने रहे, अंतर शुद्धि उसी को बोला जाता है, हर वक्त 2400 घंटा में 2400 घंटा हर वक्त भगवान का चिंतन, स्वयं में भी, जागरण में भी, सुषुप्ति में, स्वयं में, हर वक्त भगवान का चिंतन, भगवान का चरण का चिंतन लगे रहे, ये सबसे बड़ा प्योरिटी है। जस वरित पुनरिकाखम सब अह्यांतरम सूची ही, अपवित्र अपवित्र वा अपवित्र व अपवित्र वा सर्वावस्था गोतोपिवा जस वरित पुनरिकाक्षम सब अह्यांतरम सूची ही। भगवान का चरण का शरण है वो बाह्य और अंतर दोनों में सोचो, उसका प्योरिटी जरूर है। मैंने सुना गुरु जी का जब उम्र 40-45 साल का उम्र का जोगपीठ सिंह मंदिर में गुरु जी इंचार्ज थे, ये मैं बहुत सीनियर एक भक्त हुआ, आजकल नहीं है, चल दिए जगत से, जोगपीठ सिंह मंदिर में वो रहते थे, बहुत पहले प्राचीन वैष्णव, वो सरी छोड़ दिए। ओ मेरे को बताए, तुम जानते हो तुम्हारा गुरुदेव का कैसा प्योरिटी थे? मैं कैसे? बोले गुरुजी आपका इधर का पूर्णानंद ब्रह्मचारी यहाँ जोगपीठ सिंह मंदिर का इंचार्ज थे। अच्छा, और इंचार्ज थे और तमाम इंचार्ज का साथ साथ पूजा का जो जोगपीठ सिंह मंदिर को कोई खेलकूद नहीं है, वहाँ अध्यक्ष जो विग्रह है भगवत जगन्नाथ मिश्र का, इसीलिए कोई आम आदमी को मंदिर का अंदर में प्रवेश करना निषेध है। तो ये मंदिर का विग्रह का अर्चन का अधिकार कोई विशेष व्यक्ति को ही दिया जाता है। आजकल का स्थिति में मेरे को मालूम नहीं है, जो प्रभुपाद का समय का बात मैं कह रहा हूँ। तो गुरुजी इस सेवा पूजा का विषय जो है, भोग राग सेवा पूजा है, खुद अपना हाथ में रखते थे भगवान का गौरंग महाप्रभु का संतुष्टि विधान के लिए। ये महाराज कहते थे, महाराज कहते थे देखो आपका गुरुजी, समझो कि किसी ने बाहर का आदमी बाहर से आया ट्रेन सफर करके किसी भी हालत से स्पर्श कर दिया, गुरुजी उसको कुछ नहीं बोलते थे, चुपके से जाकर नहाकर स्पर्शोदोष जो है, गुरुजी कहते थे कि स्पर्शोदोष महादोष बाबा, स्पर्शोदोष बड़ा दोष, कौन कौन स्थिति में, कौन कौन स्थिति में है कौन जाने। एक उदाहरण मैंने दिया था, याद है ना, श्री संत गोस्वामी महाराज का खड़गपुर का जो केसियाड़ी का मठ बन रहा था, ये मठ बनते बनते ऊपर का चूड़ा का काम चल रहा था, संत महाराज धूप में जारे का मरसूम, संत महाराज जी धूप में बैठ के हरिनाम कर रहे थे, अचानक ऊपर से
एक लेवर क्या ऊपर नीचे गिर गया, धूम से गिर गया। अरे इतना ऊंचे से मरना, ये तो जरूर मर गया होगा, सब समझ लिया। मेरे नजदीक पहुंचा, सोरा फेंट हो गया, उसको उठाया, पानी पानी दिया, देखा कोमर में थोड़ा चोट आया, मरा नहीं। संतो महाराज घबरा गया, अरे मेरा मैं सामने बैठा हुआ हूं और मंदिर का मरम्मत चल रहा था, ये नया मंदिर नहीं, मंदिर का मरम्मत चल रहा था, रंग हो रहा था, तो महाराज जी सोच में पड़ गए, मैं इधर बैठा रहा हूं और मेरा प्रभुपाद मेरा साथ है और गोपीनाथ जी भी है, ऐसे कैसे संभव है ये सेवा कर रहा है नीचे गिर गया। उसको नजदीक बोला, ए इधर आ। संतो महाराज कड़ा आदमी थे, हैं, और तिरुभाव तिथि में हम पहुंचे थे, वो रात को बुखार था मेरा, महाराज जी के सियारी में पहुंचे थे, हाँ बड़ा एक्सपीरियंस है। और महाराज जी का गोपीनाथ, संत महाराज जी कहने इधर आ, क्या हो गया? बोले आमी पोरे गेलाम, कैसे पर गिर गया तू? बोले मालूम नहीं कैसे गिर गया, सच्चा बता, झूठा नहीं बताना। तेरा कपड़ा शुद्ध था, तू नहा के कपड़ा चेंज करके मंदिर के ऊपर उठा था, सच्चा बता, या तेरा गंदगी कपड़ा गंदगी था, बता ठीक से। बोले महाराज रात का सोया हुआ कपड़ लेके मैं बस गिर गया। एक नहीं कितना उदाहरण दे, हमारा गोपी गोपीनाथ घेरा में, वहां में व्रत आदि बहुत सारे करते थे भजन। गोपीनाथ घेरा में मधु पंडित का समाधि है, मधु पंडित का समाधि में पुजारी जो है एक उड़िया बाबा है बालेश्वर से अनिरुद्ध प्रभु, और वो पुजारी को जो काम कर रहा था रंग कर रहा था उसको बोल दिया, बाबा का समाधि में पैर नहीं लगाना, सावधान, ये जगह कम है, इसी कम जगह में तुमको करना पड़ेगा, और ये जो बाबा का समाधि है इसमें पैर नहीं लगाना। बोले नहीं नहीं करेंगे, ब्रजवासी है, आप ब्रजवासी तो हर आदमी तो ब्रजवासी नहीं होता, हैवासी है, लेबर है, कहाँ से पहुंचा कौन जाने। और वो क्या किया, एक पैर किया बैम्बो स्ट्रक्चर में दिया, एक पैर मधुपंडित का समाधि में दिया, वो माना नहीं और पुजारी भी नहीं थे, बस वो जाके उतारा और जाके दूसरा एक नाट्य मंदिर, छोटा सा नाट्य मंदिर है उसका भी, वहां गया, कैसे कौन जाने ऊपर से करंट का तार टूट गया और उसका साथ टच हो गया था, वो जैसे मरने का हालत है, मरने का हालत है। एक बाबा ने देख लिया, जाके एक बैम्बो लेके जोर से उसका हाथ में मारा, वो एकदम फेंट होके गिर गया, तो मर जाता, और दो एक मिनट भी ज्यादा होता वो मर जाता, फोरफट बहुत हाई करंट है। अनिरुद्ध बाबू ने जब वो सुस्त हुआ उसको बताया, देख तूने कुछ अन्याय किया मंदिर के अंदर, तूने कुछ अन्याय किया? बोले मैंने गलती से पैर रख दिया समाधि मंदिर में। बोले तेरे को कौन बचाया? बोले हमको मालूम नहीं किसने बताया, लेकिन एक धोला व्यक्ति है, धोला माने बहुत फेयर कलर, बहुत सुंदर टॉल फिगर एक बाबा, वो जो डिस्क्रिप्शन दे रहा है साक्षात मधु पंडित, कपड़ा कैसा है? बोले ऐसा कपड़ा पहना हुआ है, त्रिकच्छ और तिलक है, ऊर्ध्वपुंड तिलक है, देखने में मतलब लगता है कि सूरज पैदा हुआ, ऐसा तेज है। वो बाबा ने आकर एक बम्बो का स्ट्रक्चर देके एक डंडा देके जोर से मारा, और वो बाबा कहाँ गया? बोला हम फेंट होके गिर गया अज्ञान, वो बाबा कहाँ गया पता नहीं। अनिरुद्ध बाबू ने देखा वो बाबा साक्षात मधु पंडित है, मधु पंडित जी ने उसको बचाया, भगवान उसको मारने के लिए तैयार था। तो कहने का मतलब है शुद्धि अशुद्धि का विषय है। गुरु जी के बारे में कहते थे जो अगर गुरु जी को बाथरूम जाना है तो कपड़ा चेंज करके गमछा ओढ़ के जाते थे, आधा स्नान करके आधा छोटा अतः लघु शंका, फिर कपड़ा पहन के आचमन करके फिर मंदिर में घुसते थे। ये सब आचरण हम लोग को देखते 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 ये अभ्यास हम लोग को बन गया, क्या करें, अब दोष है कि गुण है ठाकुर जी जाने। तो ऐसा करके शुद्धि अशुद्धि का विषय आता है।
जिसका अंदर में अशुद्धि मोक्ष से अशुभात, ये अशुभों का बारे में चर्चा किया विश्वनाथ चतुर्थी, ये कामना वासना जो है सबसे बड़ा अशुद्धि है। कामना वासना हमको अनंत काल का जन्म मरण का चक्कर में फेंकने वाला है, इसीलिए ये सबसे बड़ा। और एक बात ये खुलासा करना चाहिए, विद्या ये जो ज्ञानम विज्ञान सहितम जो बताया और अगले श्लोक में राज विद्या राज विहम पवित्रमीनम पवित्रमीदम पवित्रमीदम उत्तमम प्रत्यक्षागमम प्रत्यक्षागमम धर्मम सुसुखम कर्तुम अव्ययम। ये दोनों श्लोक का आज चर्चा हुए तो अच्छा है, ठाकुर जी का शुक्र है हो पाया। पहले भगवान बताया अर्जुन को, अर्जुन इदम इदम तू ते गुह्यतमम गुह्यात गुह्यो, हम तेरे को गुप्त रहस्य बताने जा रहे हैं, प्रवक्षामि अनुसूयवे, तुम्हारा कोई हमारा ऊपर अशुवा नहीं है। और ज्ञान विज्ञान सहितम, इसका साथ ज्ञान मतलब ज्ञान विज्ञान मतलब अनुभव सहित ज्ञान, ये ज्ञान आध्यात्म ज्ञान आत्मज्ञान, इसको ज्ञान बोल के लिखा गया इधर, ज्ञानम आत्मज्ञानम विज्ञान सहितम अनुभव का सहित, अनुभव का सहित जो ज्ञान है ये तुमको हम बताने जा रहे हैं। गुप्ताति गुप्त है, इतना गुझ है, जैसे जमराज जी महाराज का बारे में बता रहा था, वो जो गुह्यम विशुद्धम दुर्बोध्यम जदगात्रा जदगात्या अमृतम श्रुते, भागवत जी महापुरम ने छठा स्कंद में है, जमराज जी महाराज कह रहे हैं गुह्यम विशुद्धम दुर्बोध्यम, जो ज्ञान बता रहे हैं एक तो है गुह्यो गुप्तात गुप्तो गुह्यम विशुद्धम, इतना विशुद्ध हो ये ज्ञान होना संभव नहीं है। गुह्यम विशुद्धम दुर्बोध्यम कॉम्प्लिकेटेड इंट्रिकेसी बहुत गुप्त हो और कॉम्प्लिकेटेड, साधारण आदमी का समझ में नहीं आएगा। जिसका सदगुरु का पूर्ण कृपा है उसका ही शास्त्रों का अर्थों का ज्ञान होता है। देखो बाजार में कितना आदमी शास्त्रों का व्याख्या करता है, लेकिन कौन शास्त्रों किसका मुख से सुनकर किसी को मुक्ति हुआ है दिखाओ मेरे को, क्योंकि एक तो सदगुरु चाहिए चारों संप्रदाय में एक संप्रदाय से, और गौड़ीय संप्रदाय तो हो तो कहना ही क्या है, सबसे बड़ा बात है। और ये चारों संप्रदाय में माध्य गौड़ीय संप्रदाय सबसे ऊंचा, इसका ऊपर और कुछ नहीं है, और हमारा बड़ा दुर्भाग्य है इसी संप्रदाय में आने का बावजूद मेरा तरक्की नहीं दिख रहा है। क्यों? ये दोष मेरा है, गुरुवर्गों का कोई दोष नहीं है, किसी का कोई कसूर नहीं है, दोष मेरा है। मैं नालायक हूं, मैं बदमाश हूं, मैं कामुक हूं, इसीलिए गुरु सेवा से वंचित हूं, इसीलिए सदगुरु का कृपा आना चाहिए था लेकिन आना ही रहा, क्या करूं। सदगुरु के कृपा के बिना शास्त्रों का अनुभव चाहे जितना भी इंटेलिजेंट हो जाए, बहुत शास्त्र मुखस्त कर सकता, लेकिन गुरु का कृपा के बिना किसी का अंदर में शास्त्रों का अनुभव का पैदा होना संभव नहीं। यहाँ तक कि कृष्ण बलराम को जब उज्जैनी में भेजा गया था गुरुकुल में, ये गुरुकुल में जब भेजा गया था गुरुकुल में भगवान श्री कृष्ण का बलराम का सेवा देखकर गुरु संदीपनी मुनि ने आशीर्वाद किया, भगवान को आशीर्वाद किया, भगवान को यस भगवान को आशीर्वाद किया, भगवान को आशीर्वाद करके बोला ये वेद वेद वेदांत आदि जितना सारे ज्ञान है अयात यामिनी सब तुम्हारा दिन भर हर वक्त तुम्हारा अंदर में शास्त्रों का अर्थ जो है शास्त्रों का माने जो है शास्त्रों का उत्पत्ति जो है शास्त्रों जो गुपन रहस्य है सदा जागरूक रहे ये मेरा आशीर्वाद रहा अजात जामिनी सारे दिन रात तुम्हारा अंदर में शास्त्रों का अनुभव बने रहेगा ये मेरा आशीर्वाद रहा। अगर गुरु जी का आशीर्वाद रहा किसी का हिम्मत नहीं रोके ये चलते चलेगा, नित्यानंद प्रभु मूल गुरु तत्व है। तो ज्ञानम विज्ञान सहितम अनुभव का सहित ज्ञान अर्जुन में
तेरे को तुमको देना चाहता हूं जज ज्ञाता, जो जानने का बाद तुम मोक्ष से अशुभात। कोई भी कामना वासना संशय संदेह कोई डाउट एंड सस्पिशन कोई भी हो, संशय है संदेह है, क्योंकि संशय संदेह रहने से गुरु जी का पास दिव्य ज्ञान प्राप्ति होना संभव नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर संशय संदेह है तो बेकार हो जाएगा। संशय आत्मा विनश्वति, भगवान में, गुरु में, परम गुरु में, गुरु वर्गों में, साधु गुरु वैष्णव में, भगवान में, धाम में अगर विश्वास नहीं है, श्रद्धा नहीं है, पूर्ण विश्वास, तो भजन कोई काम का नहीं है, ये दिखावा भजन हो जाएगा। तो ज्ञानम विज्ञान सहितम जद ज्ञात्या मोक्ष से अशुभात। कोई तुम्हारा अंदर में कोई संशय संदेह और नहीं रहेगा, तुम्हारा अंदर में कामना वासना का कसाय, कोई गंदगी, कोई कुछ नहीं बचेगा, मोक्ष से अशुभात। अशुभात, अशुभों से तुम्हारा पूरा छुटकारा मिल जाएगा। इसका बाद अगले श्लोक में बताया, देखो राज विद्वा राज विहम पवित्रमीदम उत्तमम। ये इसका नाम दिया भगवान, इसको नाम दिया, ये जो विद्वा बताने जा रहे इसको राज विद्या बोला गया। राज विद्या मतलब माने ये है, राज विद्या ये शब्दों का माने ये है, राज मने अति इंपॉर्टेंट, अति गुह्य। राज विद्या जो है राईदम राय गुह्यम अति गुह्यम, राज विद्या विद्या का राजा है, विद्या का तमाम विद्या का राजा है, सर्वश्रेष्ठ विद्या है, जो आत्मतत्व विज्ञान जिसका बारे में नचिकेता उपनिषद में आता है। नचिकेता जुमराज जी महाराज के साथ प्रश्न किए थे, महाराज इसको अरे छोड़ो छोड़ो ये सब प्रश्न मत करो, दूसरा कोई मांग लो, जैसा तुम्हारा यू नो जितना सारे कामना वासना है पूर्ति है वही सब जो है सब दे, हमको ये आत्म विद्या चाहिए, अग्नि विद्या बताओ आप, अग्नि विद्या का रहस्य और आत्म विद्या का रहस्य बताओ। अरे महाराज ये क्यों पूछ रहे हो, ना हमको यही चाहिए। नचिकेता का जो प्रश्न है, ये प्रश्न के द्वारा प्रेरित होकर जमराज जी महाराज ऐसा माफी की रुचि, नचिकेता का माफी इतना बड़ा संत महात्मा का सामने बोलने के लिए मजबूर हो गया, जरूर बोलना चाहिए, ऐसा नचिकेता का संत में जरूर बोलना चाहिए, इसलिए बोल दिया। राज विद्या राज उह्यम पवित्रम इदम उत्तमम, इदम विद्यम उत्तमम। अच्छा विद्या का माने क्या है? विद्या का तो कई अर्थ हो सकता है, मेटेरियल विद्या हो सकता है, जड़ जगत का कितना अंदर विद्या, अरे निश्चित रूप से इधर जड़ जगत का विद्या का बदले नहीं बताएगा, ठीक है। विद्या शब्दों का दो अर्थ हो मिनिमम आए, एक है जो चीज मैं जानना चाहता हूं इसका बारे में बताएं, ज्ञातव्य वस्तु विद्या, और ज्ञातव्य विषय को जानने के लिए जो उपाय है, वे आउट जानने के लिए जो उपाय है, ये भी विद्या है, और सत्य स्वरूप ब्रह्म यही विद्या का आकुर है, यही ब्रह्म सत्य स्वरूप जो ब्रह्म है ये भी विद्या का आकर है, ये भी विद्या है। आज सो इधर जो विद्या का बारे में बताया गया, वृंदावन दास ठाकुर महाशय चैतन्य भागवत में बताया, व्यासदेव चैतन्य लीला का व्यासदेव, ईश्वरे भजिले से विद्या सभे कय, बांग्ला में बताया वृंदावन दास ठाकुर महाशय चैतन्य लीला का व्यासदेव जी महाराज ये कह रहे हैं चैतन्य भागवत में, ईश्वर भजिले से विद्या सभी कय, ईश्वर का भजन करने से इसको ही विद्या बोला जाए। और उद्धव जी महाराज के सामने भगवान श्री कृष्ण बताया ग्यारह स्कंद में, सा विद्या तत्मतिर जया, सा विद्या तत्मतिर जया, ये वृंदावन दास ने एक ही बात कहा, बांग्ला में कहा और भगवान श्री कृष्ण संस्कृत में कहा, स्वा विद्या तत्मतिर जया, उसको ही विद्या बोला जाता है
जिसके द्वारा भगवत प्राप्ति संभव है। भगवान को बस में लाना, भगवान को बस में लाना संभव है, ये विद्या है वास्तविक। सो ये जो विद्या है इसका बारे में आज कोई संशय नहीं है। को जब भगवान स्वयं बताएं तद सविद्वा तत् मतिर्जया, इसी को विद्या बोला जाता है जिसके द्वारा भगवत चरण में मन लगे, समाहित हो जाए, इसी को ही वास्तव विद्या बोला जाता है। तो भगवान का कहने का भी एक गुज्जत, ये जो गुप्त रहस्य है, राज विद्या राज गुह्यम पवित्रमिदम उत्तमम प्रत्यक्षावगमम धर्मम सुसुखम कर्तुम अभ्यम, बहुत सारे माने आता है, तरह तरह का मीनिंग आएगा। यहाँ प्रत्यक्षावगमम डायरेक्ट फीलिंग आएगी, तुम्हारा अंदर में अनुभव इतना गाढ़ा होगा। प्रत्यक्षावगमम, तुम जब ये विद्या को जान पाओगे, प्रैक्टिकली फॉलो करोगे, तुम्हारा अंदर में इतना डायरेक्ट फीलिंग आएगा जैसे मानो कि प्रत्यक्षावगमम साक्षात तुम्हारा अंदर में अनुभव आते रहेगा। धर्मम, ये धर्मों का बारे में जो बताए, ये जरूर ये आत्मधर्म है। और ये आत्मधर्मों जो भगवान का भक्ति का बारे में बताया गया कि ये भक्ति छोड़कर सुसुखम, ये शब्दों किसी जगह व्यवहार नहीं किया जा सकता है, किसी जगह व्यवहार नहीं किया जा सकता है। सुसुखम, एक लगाया सु, सुखम मतलब आराम से, सु लगाया प्रो परा अप अनुसु नी इवी, ये सारे जो है ये सब जो लगाया व्याकरण में, इसके द्वारा शब्दों का जो ताकत है बढ़ जाता है। शब्दों का जो ताकत बढ़ाने के लिए ये सब व्यवहार किया जाता है। उपसर्गो, इसको बोला जाता है उपसर्गो। तो व्याकरण में आया है, व्याकरण में लिखा गया ये उपसर्गेन धात्वार्थो बलात् अन्नत्रणीयते। उपसर्गेन, उपसर्गो व्यवहार के द्वारा, उपसर्गों का व्यवहार के द्वारा, व्याकरण में उपसर्गों का व्यवहार के द्वारा शब्दों का ताकत जो है चेंज हो जाता है, दूसरा जगह ले जाता है और बढ़ा देता है। उपसर्गेन धात्वार्थो बलात् अन्नत्रणीयते, जैसे हमने बताया था बहुत पहले, याद है यू नो ए एक ही प्रहार मतलब मारना, हार प्रो हार, बी हार, पी हार का मतलब है भ्रमण करना, रिलैक्स करना, आर प्रहार का मतलब मारना, आहार का मतलब खाना। तो एक ही हार धातु है, लेकिन एक एक उपसर्ग के द्वारा धातु का अर्थ तो दूसरा जगह लेके गया। तो ये जो है सुखम बताया नहीं, भगवान ने बताया सुसुखम, इसका माने क्या हो सकता। प्रत्यक्ष पहले बताया प्रत्यक्षावगमम, धर्मम बताया आत्मधर्मो, और प्रत्यक्ष अनुभव का विषय हो जाएगा तुम्हारा जिंदगी में, और सुसुखम इसमें तकलीफ नहीं होगी, इसके बिल्कुल तकलीफ नहीं होगी। क्यों भले महाराज, सारा भजन में तो तकलीफ है, तकलीफ है नहीं, ज्ञान मार्ग में जाओ तकलीफ है, कर्म मार्ग में जाओ तकलीफ है, योग मार्ग में जाओ तकलीफ है, तकलीफ कहाँ नहीं है, दिखाओ मेरे को हर जगह। और अगर निर्विशेष ब्रह्म का भजन करो, निर्विशेष ब्रह्म का भजन करो, तो ये तो और भी तकलीफ है, और भी तकलीफ है। क्यों, ये निर्विशेष में मन को लगाना संभव नहीं, निर्विशेष ब्रह्म में मन को लगाना संभव नहीं है। अव्यक्ता ही गतिर दुःखम देहो बद्वी रवापते, अव्यक्त ही गतिर दुःखम, अव्यक्त निर्विशेष ब्रह्मों का आराधना भजन करने जाओ, अव्यक्त ही गतिर दुःखम, इसको दुख ही दुख मिलेगा तुमको। अव्यक्त ही गतिर दुःखम देहो बद्वी रवापते, देहोदारी जीव का कष्ट ही कष्ट है,
तो महाराज कर्म मार्ग में जाओ तो कष्ट है, कर्मार्पण में जाओ तो भी कष्ट है, कुछ कष्ट तो है ही है। कर्म मार्ग में जाओ, ज्ञान मार्ग में जाओ, योग मार्ग में जाओ, कई भी मार्ग में जाओ, लेकिन एकमात्र भक्ति योग मार्ग भक्ति करो तो उसमें कोई क्लेश नहीं है। भक्ति करने जाओ इसमें कोई केस नहीं है, क्लेश होने का कोई चांस नहीं है। क्यों? ये बड़ा इजी है, इसमें सिर्फ युक्त वैराग्य का रहस्य को समझ लो और तमाम चीजों को भगवान का सेवा में लगा दो ये टेक्निक, और भगवान को संतुष्टि विधान करने के लिए जो राह रास्ता बताया गया गुरु वर्गों के द्वारा, बस इसी को अपना। प्रहलाद महाराज ने कई शब्द बताए, अगले दिन चर्चा हो पाएगा। प्रहलाद महाराज ने बताया देखो ये बड़ा सुख है, सुखम इंद्रियकम दैत्या देहो योगेन देहिनाम सर्वत्र लभते यस्मात् यथा दुःखम अजत्नतः। ये देहो सुख के बारे में तुम सोच रहे हो हे असुर बालक, हे दोस्तों, ये सब चिंता कर रहे हो, लेकिन ये भगवान का जो भक्ति करो बड़ा इजी है। अब तुम्हारा ये जो शरीर का साथ जोड़ा हुआ, ये जड़ शरीर का साथ जोड़ा हुआ जितना सुख स्वाच्छंद है, आयस आराम है, ये अंतिम में बीमार पैदा कर देगा, हमको नरक में ले जाएगा। भोग का रास्ता, त्याग का रास्ता, दोनों का एक भी भक्तों का मंजूर नहीं है। एक भक्तों कभी भी भोग व त्याग ये दोनों का एक रास्ते में भी चलने के लिए तैयार नहीं। क्यों? इसका जरूरी है भक्ति मार्ग। भोग त्याग कोई दरकार नहीं, हर वस्तु को भगवान सेवा में लगाना, ये टेक्निक है। तो ये जो है प्रत्यक्षागमम, तो निर्विशेष ब्रह्म के बारे में देखा, भगवान खुद गीता में बताया निर्विशेष ब्रह्म का आराधना करने जाओ है? और इसमें दुख ही दुख मिलने वाला है, लेकिन भक्ति योग के बारे में बताओ इसको ही इंडिकेशन दिया। अगले दिन चर्चा करेंगे लंबा चौड़ा, राज विद्या राज गुहो, इसके द्वारा भगवान क्या कहना चाहते हैं, नवम अध्याय में खुलासा करना चाहते हैं, बारहवा अध्याय में भक्ति योग के बारे में खुल्ला खुल्ला चर्चा किया, नौवा अध्याय में इसका बारे में इंट्रोडक्शन चल रहा है, गुह्यात गुह्यो गुप्त रहस्य का बारे में, राज विद्या राज गुह्यम पवित्रमिदम उत्तमम और प्रत्यक्षागमम धर्मम सुसुखम कर्तुम अभ्यम, तुम ये करने में तुम सफल हो जाओगे, इसमें कोई दोष नहीं है, इसमें कोई परेशानी नहीं होगी, बहुत आनंद प्रत्यक्षागम। और बड़ा ये जो धर्म शास्त्र ये जो विषय है भक्ति मार्ग, तो ये राज विद्या विद्याओं का राजा, तमाम विद्याओं का राजा जो है राज विद्या राज गुहो, इसके द्वारा भक्ति मार्ग का बारे में ही भगवान इंडिकेशन दिया है और कुछ नहीं। इसका भक्ति मार्ग का बारे में ही इंडिकेशन दिया गया। याद है आपको श्रीमद् भागवत जी महापुराण में व्यासदेव जी का जो रचना है, व्यासदेव जी का प्रकाश हुआ, व्यासदेव जी रचना नहीं किए, प्रकाशित हुआ व्यासदेव का हृदय में, ये भागवत जी महापुराण, इसमें लिखा हुआ है जे कोई शूद्र है, नारी है, कोई भी है, वेद में अधिकार नहीं है जिसका, ये भागवत जी महापुराण अगर सुने उसका मंगल हो जाएगा, मंगल ही मंगल हो जाएगा। और याद दिलाना चाहता हूं कि आपको याद है एकलव्य के बारे में, हम याद दिलाना चाहता हूं जबकि आपको थोड़ा खुलासा हो जाए विषय, ये एकलव्य हर हालत में ये धनुर्विद्या सौरहस्य धनुर्विद्या ये द्रोणाचार्य जी के प्राप्त करने के लिए तरसते रहते थे, लेकिन द्रोणाचार्यों का कहना है जे
ये विद्या अगर इसको दिया जाए तो मिसयूज हो जाएगा। तब की जमाने में, आजकल का जमाने में किसी का कोई रोक टोक नहीं है, कुछ भी करो। कोई शूद्र भी है, वो शूद्र भी है गायत्री मंत्र जप करे, और माइक में गायत्री मंत्र चल रहा है, भूर्भुवः स्वः बोल के चल रहा है, जो कि ये विश्वामित्र का द्वारा ये उपनिषद में, ऋग उपनिषद में जो ये मंत्र है, बड़ा भारी गुप्त रहस्य है इसका। ये तमाम आदमियों को देना संभव नहीं है। जैसे ओम उच्चारण हर कोई के लिए संभव नहीं है। शूद्र आदि नीचा आदमी वो ओम उच्चारण ना करे, क्योंकि ओम उच्चारण ब्रह्म मंत्रो, ओम एति एकाक्षरम, ये जो मंत्र है ब्रह्म मंत्रो, साक्षात भगवान है। इसको उच्चारण करने का पहले पवित्रता प्यूरिटी मेंटेन जरूरी है। इसलिए हर आदमी, हर व्यक्ति, स्त्री आदि हर वक्त ओम शब्द उच्चारण नहीं कर सकता। अब वेदों में अधिकार नहीं है। वेद उच्चारण करने के लिए ब्राह्मण बालक जरूरी है, ब्राह्मण स्वभाव का, वो भी आचार निष्ठावान चाहिए, वो भी एक छंद है, छंदों के द्वारा धीरे धीरे कहाँ ऊंचा जाना है, कहाँ नीचे आना है, कहाँ मीडियम रखना है शब्द को, ये सब उच्चारण का भी बहुत सारे नियम है। तोड़ मोड़ करके कोई पाठ करे उसको पनिशमेंट मिलता है। अगर कोई तोड़ मोड़ करके वेद का उच्चारण, तोड़ मोड़ करके उच्चारण करे, पाठ करे, उसको पनिशमेंट मिलता है। तो ओम ए शब्द जो है हर कोई के लिए नहीं। कहने का मेरा मतलब है, योग्य व्यक्ति को, योग्य व्यक्ति जो हुईज यहाँ तक कि दीक्षा का बारे में भी बताया, जो शूद्र है, जो एकदम नीचा क्लेश का, एकदम इसका अंदर में पूरा बंधन ही बंधन, और जिसका शुद्धता बिल्कुल नहीं है, मुख में दुर्गंधगी है, काला एकदम बिल्कुल कुत्सित है, हरिभक्त विलास में बताया गया, इसका दांत काला काला है, ये सब व्यक्ति मुंह से बदबू निकल रहा है, ये लोगों को दीक्षा देना माना है। आज कितना आदमी मेरा मठ का शिष्य है, बस एक गुना, चाहे सनातन गोस्वामी बोला, चाहे प्रभुपाद बोला, जहन्नम में जाए चाहे चूल्हे में जाए, हमारा दरकार नहीं। हमारा दरकार है बंदरों का संख्या इंक्रीज करना, हमारा संख्या भी इंक्रीज करना। शास्त्र में बहुत सारे बात बताया प्रभुपाद, और प्रभुपाद का बात बोलने से चिढ़ जाता है, जब ही प्रभुपाद का बात बताओ, जीव ही प्रभुपाद का बात बताओ चिढ़ जाए, गुस्सा हो जाए, क्यों प्रभुपाद का बात बताए, ऐसा हालत पैदा हो गया। कहां तक चर्चा करें हम, तो यहां बताया गया वेद में स्त्री जाति शूद्र सबका को अधिकार नहीं है। ये लोग भगवत का, भागवत जी महापुराण सुने तो मंगल है। आजकल तो सब सबके लिए सब खुला है, माता जियां भी वैशासन में बैठती हैं, वो चलते रहते हैं, सब चले, लेकिन नियम ये है, शास्त्रों का नियम ये है, अधिकारी व्यक्ति को अधिकार का अनुसार, अधिकारी व्यक्ति को अधिकार का अनुसार विद्या का अर्पण किया जाता है। अधिकारी व्यक्ति को अधिकार का अनुसार विद्या दिया जाता है। अनधिकारी व्यक्ति को अगर विद्या दिया जाए उसका मिसयूज हो जाएगा, इसका मिसयूज हो। शास्त्रों ज्ञान अगर कोई शूद्रों को मिल जाए तो वो तो मिसयूज कर देगा, वो प्रवचन करना शुरू कर देगा, मेरा जिंदगी में ऐसा हुआ, जिसको पालन पोषण करके सिखा, बस वो जगह लात मार के अब प्रवचन कर, बस अब भूल भाल कर रहा है, कौन देखने जा रहा है, मुखस्त कर लिया मेरा बात है, सब पैसा इनकम कर रहे हैं, और रोकने का कोई बात भी नहीं है, लोगों तो लड़ाई हो जाएगा, समय खराब हो जाएगा। तो शूद्रों को वेद पाठ कराना, शास्त्रों का पूरा विचार देना। हाँ, शूद्र अगर अनुकूल है, वो अगर हर हालत में पैदा हुआ नीचे खानदान में, किंतु स्वभाव से बहुत ऊंचा है, अनुभव है, शरणागत है, तो उसका तो शूद्र भाव जो है वो टिकेगा नहीं। जैसे गौतम मुनि का सामने ये जो जाबाल सत्यकाम आया था, गौतम मुनि उसका लक्षण देख के समझ गया कि ये ब्राह्मण है,
हैं। गौतम मुनि लक्षण के द्वारा समझ गया ये ब्राह्मण जरूर है। ब्राह्मणे आर्जवो साक्षात शूद्रे अनार्जव लक्षणम, शूद्रों में अनार्जव झूठा बोलता है, हर वक्त चीटिंग बाजी करता है, झूठा बोलता है, वो नीचा है, नीचा खानदान शूद्र है, चाहे किस अवस्था में हो, चाहे आचार्य का काम करे कुछ भी करे शूद्र है वो। आचार्य बनाने से ही आचार्य हो जाता है ऐसा कोई बात नहीं, हम अंग्रेजी कथा में इस बात को खुलासा करेंगे। जब तक आचार्य बनाने का बाद भी वो आचार्य नहीं, आचार्य का काम नहीं कर सकता, जब तक वो अपना सदगुरु का पूरा तमाम सदगुरु का आचार आदर्शों को अपना जिंदगी में अगर नहीं ला पाए, उसके लिए आचार्यों का काम करना संभव नहीं, शूद्र का काम करेगा संभव नहीं है। तो ये कोई मामूली नहीं इलेक्शन कर दिया, ऐसा नहीं है, इसका बारे में हम चर्चा करेंगे दोपहर के टाइम पे। तो ये जो है अधिकारी व्यक्ति को अधिकार का अनुसार विद्या देने का व्यवस्था था पहले जमाने में, आजकल तो शूद्र भी कुछ भी करे, नीचा चोम जोम चाराल भी कुछ भी करे, कोई कहने का नहीं है, सब मरमिट गया, सब एक कर दिया, सब फ्लैट कर दिया, फ्लैट फ्लैट रेट है ना, सस्ता है चलो। और ये जो जवाल सत्य काम को गौतम मुनि उसका लक्षण जो है परीक्षा करके तभी उसको शिक्षा देने के लिए मंजूर हो गया, मैं शिक्षा देने के राजी हो गया। और यहाँ जो है हमारा द्रोणाचार्य जी ये एकलव्य को किसी भी हालत से ये विद्या देने के लिए तैयार नहीं था, क्यों, ये विद्या अगर क्षत्रियों का बड़ा अच्छा खासा क्षत्रियों का पास रहे तो कामयाबी मिलेगी, और कोई शूद्रों का हाथ में मिले तो इसका मिसयूज हो जाएगा। जैसे एटॉमिक जो एनर्जी का जो फॉर्मूला है आइंस्टाइन ने रोया था, ये विद्या मिसयूज करने के लिए मैंने आविष्कार नहीं किया, थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी एटॉमिक थ्योरी ये मैंने मिसयूज करने के लिए नहीं व्यवहार किया था, मैंने आविष्कार किया ठाकुर जी का इच्छा से, भगवान का इच्छा से कहीं इसका सही इस्तेमाल हो जाए। लेकिन जब जापान का नागासाकी हिरोशिमा नागासाकी बमबास्ट हुआ, आइंस्टाइन ने रोते रोते पागल हो गया था, ऐसा हालत जो ऐसा ही है, जो मिसयूज करने वाला बहुत है। जैसे हम बहुत पहले बता प्रभुपाद जी कहते थे ये गौड़िया मठ में जो आते रहते हैं, गौड़िया मठ का जो दिव्य ज्ञान को इसको मिसयूज करने वाले, आजकल तो हमारा तंत्र मंत्र षड्यंत्र चल रहा पूरा तमाम, आओ मेरा साथ मैं दिखा देंगे चल रहा है, ऐसा चल रहा, उसको मारो, इसको काट दो, इसको फेंक दो, जैसे मेरा प्रतिष्ठा हो जाए, अरे ऐसा चल रहा है। चलो ठीक है, कोई बात नहीं, ठाकुर जी का इच्छा, कहाँ तक मैं चर्चा कर पाऊँ ठाकुर जी जाने। तो ये जो है ये अधिकार का अनुसार विद्या का देना, और बिना अधिकार किसी को दो इसका मिसयूज हो जाएगा है। जनक महाराज का सामने परीक्षा के लिए वैष्णव जी महाराज सुखदेव गोस्वामी को भेजा था जनक राज का सामने इच्छा करके। तो प्राचीन काल में विद्या देने का पहले देखो क्या हुआ, ये जो नीचा खानदान में पैदा हुआ था एकदम चांडाल, जो कौन है, आदिवासी है ये जो है तुम्हारा एकलव्य, एकलव्य ने जोर जबरदस्ती गुरु का मूर्ति पूजा करते करते कंसेंट्रेशन के द्वारा गुरु जी से ये विद्या प्राप्त किया, कंसेंट्रेशन के द्वारा और गुरु जी में मनोनिवेश किया। और इसके बाद एकलव्य जब गुरु जी को सामने मिला, बड़ा लंबा चौड़ा कहानी है, मेरे बोलने का टाइम नहीं है, तो गुरु दक्षिणा के लिए पूछा कौन, द्रोणाचार्य जी गुरु दक्षिणा देने, क्योंकि ऐसा विद्या कंसेंट्रेशन के द्वारा गुरु मूर्ति पूजा करते करते उसका पत्नी ऐसा विद्या आ गया कि पूछो मत। और ये विद्या इसका सामने रहे तो यह बड़ा नुकसानदायक है, इसे द्रोणाचार्य जी ने बोला गुरु दक्षिणा दे दो। किससे सिखाया, बोले आपने सिखाया,
ठीक है गुरु दक्षिणा दे दो, तो अपना दाहिना हाथ का जो खंबा बुढ़ांगुल थम इसको मांग लिया काट के, क्योंकि ये विद्या अगर इसका सामने रहे इसका तमाम मिसयूज होते रहेगा, इससे मांग लिया। समाज का आदमी जानता नहीं, समाज का नहीं बोलता है, एकलव्य को ऊंचा करा दिया और बोलो द्रोणाचार्य जो बहुत बदमाश है, द्रोणाचार्य बेरहम है, द्रोणाचार्य का कोई मर्सी नहीं है। महाराज ये मर्सी का बात नहीं है, ये समाज संसार को चलाने वाले जो है ब्राह्मण है, द्रोणाचार्य जो ब्राह्मण है क्षत्रियों का काम कर रहा है कि हर हालत क्या करे, हालत ऐसा हो गया। तो ये ब्राह्मण प्योर ब्राह्मण का हाथ में राज्य राजधानी का तमाम जो जो रूल्स एंड रेगुलेशन इसका हाथ में होनी चाहिए। कोई शूद्र का आदमी देखो वो जो ये जो आपका वो इसका नाम है क्या बदमाश बेन, बेन का हाथ में जब चला गया तो क्या कैसा हालत पैदा हो गया बिता देखो विचार करके। तो प्राचीन काल में विद्या देने का समय भी कौन यज्ञ है कौन अयज्ञ है इसका विचार किया जाता था, लेकिन आजकल के जमाने में सारे ये सब विचार चूल्हे में गया। इसीलिए हालत ऐसा है, ब्राह्मण का लड़का जो है जूता बिक्री कर रहा है, चमार का आदमी पूजा कर रहा है, पूरा वर्णाश्रम दैव वर्णाश्रम धर्मों का जो विचार बताया गया गीता में इसका पूरा मिसयूज हो रहा है। दैव वर्णाश्रम के नाम में पूरा मिसयूज हो रहा है, दैव वर्णाश्रम के नाम में तारे उठपटांग चल रहा है पूरा पृथ्वी में होल वर्ल्ड में, ये दैव वर्णाश्रम के नाम पे उठपटांग चल रहा है। शिला भक्ति तो माधव गोस्वामी महाराज बोल दिया था, भविष्यवाणी कर दिया था, ये दैव वर्णाश्रम का नाम पे यहाँ वर्णाश्रम दैव वर्णाश्रम का नाम पे यहाँ ये नीचा जो है वर्ण शंकर का फैक्ट्री बन गया। माधव गोस्वामी महाराज ने भविष्यवाणी किया, ये जो देख रहे हो ना वर्ण ये जो दैव वर्णाश्रम चिल्ला रहा है, ये दैव वर्णाश्रम नाम पे इधर वर्ण शंकर का फैक्ट्री खुल जाएगा देख लेना, यही हुआ और क्या। विचार सब चूल्हे में गया, जिसका जो इच्छा करते रहे बस चलते रहो सब ठीक है। धन जीवन जौवन राज्य सुखम नहीं नित्यम अनुक्षण नाश परम तेजो ग्राम कथा सकलम विफलम भजो गोद्रुम कानन रंजी विदुम भजो गोद्रुम कानन रंजी विदुम भजो गोद्रुम कानन रंजी विदुम वांछा कल्पतरु सिके बासिंद व्यवच पतितानं पावन भविष्णुभ्यो नमः।